Hello students and dear parents, welcome back to our e-learning classes. I am teacher of JCS and Vipra. Today I am going to teach you subject English class UKG. आज हम कैनरी लर्निंग इंग्लिश बुक रीड करेंगे. ओके स्टूडेंट्स, ये आपकी UKG की बुक है. ओपन योर बुक स्टूडेंट्स. कंटेंट्स, ये आपके चैप्टर्स हैं. ओके, फर्स्ट रिवीजन, सेकंड वोवेल्स. फर्स्ट से लेके 18 तक आपके चैप्टर्स हैं. ओके स्टूडेंट्स, आज हम वोवेल्स ई रीड करेंगे. ओके, ए आपको पहले हम बता चुके हैं पहली वीडियो में. आज हम ई रीड करेंगे. ओके स्टूडेंट्स, पेज नंबर 6 ओपन कीजिए. साउंड ऑफ वोवेल्स. ई का साउंड ए होता है. सिंपल ए फोनिक साउंड होता है. ओके स्टूडेंट्स, जैसे कि हम कोई वर्ड बोलते हैं उसमें ए का साउंड होता है, तो इससे हम पहचान सकते हैं कि हमारा वोवेल्स ई है. ओके स्टूडेंट, जैसे कि वर्ड्स RED रेड, WED वेड, FED फैड, BED बैड, LEG लैग, BEG बैग, KEG कैग, TEG कैग. इसमें देखिए ए का साउंड हो रहा है कैग, टैग. ओके, यानी कि ई का साउंड है ए, तो इससे हम सिंपली पहचान सकते हैं कि ये हमारा ई वोवेल्स है. जैसे कि PEN पेन, MEN मैन, HEN हैन, TEN टैन. ओके स्टूडेंट्स, रियल अलाउन. ओके, ए हैन, HEN हैन, ए हैन एक मुर्गी, ए पैन, PEN पैन एक पैन, ए डैन, DN डैन, ए डैन एक गुफा, ए हैन, HEN हैन, IN इन ए, DEN डैन एक मुर्गी गुफा के अंदर है. ओके, बैड, BED बैड, BED बैड, तो जी हाँ बैड. वेल, WELL वेल, वेल मीन्स कुआं. NEST नेस्ट, नेस्ट मीन्स घोंसला. A BEEB IN इन, A NEST नेस्ट, A B इन ए नेस्ट. एक मधुमक्खी घोंसले के ऊपर है. ओके, यहाँ पे देखिए सारे वर्ड्स में ई का ई वोवेल्स इससे पहचान सकते हैं. जहाँ पे जिस वर्ड में ई का प्रयोग होता है, इससे हम पहचान सकते हैं कि हमारा ई वोवेल्स है. ओके स्टूडेंट्स, सम मोर वर्ड्स. ये हमारे कुछ वर्ड्स हैं, हम इन्हें रीड करते हैं. आइए हमारे साथ आप भी रीड कीजिए. ओके स्टूडेंट्स, ध्यान से सुनिए. LEG लैग, JED जेट, PEG पैग, WED वेड. ओके, यहाँ पे भी देखिए वर्ड्स में ई का ही प्रयोग है, सब जगह ई का लगा हुआ है. तो ई से हम ये पहचान सकते हैं कि हमारा ई वोवेल्स है, क्योंकि इसमें साउंड ऑफ ई है. ओके स्टूडेंट्स, जब हम कोई वर्ड्स बोलते हैं तो उसमें ए का चार हो रहा है ना, जैसे कि पैग, वेड, कैग, KEG कैग. ओके, नेट, NET नेट. आप बोलिए जी नेट, तो साउंड कौन सा आ रहा है ए का, नेट. ओके, PET पेट, नेट मिस जाल, पेट मिस कुत्ते का बच्चा. ओके, पपी. गेट. ओके स्टूडेंट, GET गेट. कंप्लीट दी वर्ड्स यूजिंग द वोवेल्स ई. ओके, यहाँ देखिए आप अपनी बुक में कंप्लीट दी वर्ड्स यूजिंग दी वर्बल्स ई. यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दिए हुए हैं स्टूडेंट्स. ओके, और उन पिक्चर्स के आगे यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए हैं के डैश वाई. इन्हें हमें कंप्लीट करना है. ये देखिए के मीन्स चाबी. यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, की स्पेलिंग क्या है, KE. वाई, की मीन्स चाबी. नेस्ट,
E S T nest. Well. Well means घंटी. B E double L bell. Okay. Bell means घंटी. Pet. P E T pet. Okay. Tree. T R double E tree. यहाँ पे टी आर पहले से लिखा हुआ था, हमें इन्हें कंप्लीट करना. टी आर डबल ई यहाँ पे हो गया ट्री. ओके. ट्री मीन्स पेड़. यहाँ पे देखिए जेब्रा का पिक्चर्स बना हुआ है. यहाँ पे जेड पहले से लिखा हुआ है और बी आर ए. हमें इस वर्ड को कंप्लीट करना है, तो हम इसे कैसे कंप्लीट करेंगे? यहाँ जेब्रा का पिक्चर्स है और हमें जेब्रा की स्पेलिंग्स लिखनी. जेब्रा की स्पेलिंग्स क्या होती है? जे ई बी आर ए जेब्रा. ओके स्टूडेंट्स, जे ई बी आर ए जेब्रा. इस तरह से हमने कंप्लीट दी वर्ड्स यूजिंग दी वर्ड्स कंप्लीट किए हुए. तो स्टूडेंट्स आप पहचान सकते हैं कि वर्ड्स कौन सा है. अगर किसी भी वर्ड्स में ए का प्रयोग किया गया है तो वो हमारा वर्बल्स ई है. वर्बल्स ई है. ई का साउंड ए, सिंपल ए है. जैसे कि ए का ए था और ई का ए है. ओके स्टूडेंट्स, तो इसी तरह से आप अपनी बुक में वर्ड्स इन्हें रीड कीजिए. यहाँ कंप्लीट दी वर्ड से इन्हें कंप्लीट करते हुए, राइट करते हुए, रीड करते हुए अपनी वीडियोस बना करके हमारे नंबर पे प्लीज़ सेंड कीजिए. ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू.